अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाइन मौसम के हवाले से आपको एक बहुत ही बड़ी अपडेट देते चलें कि अभी जो है वो मौसम के हवाले से एक बहुत ही बड़ी जो है पेशन गोई कर दी है मौसमियात खाते वालों ने। जी हाँ, मौसमियात खाते वालों का कहना है कि कराची में जो है वो सिस्टम जो है दाखिल हो चुका है अभी थोड़ी ही देर पहले, मतलब कि जो है पूरी सिंध में वो जो सिस्टम था जो वो दाखिल हो चुका है। और जो है वो ये सिस्टम जो है 8 जनवरी तक जो है सिंध में मूसलाधार बारिशें चलेंगी और मूसलाधार कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश होने के इम्कानात हैं। और यानी कराची के हवाले से अभी ये न्यूज़ सोशल मीडिया पे तमाम तेज़ से मतलब कि गर्दिश कर रही है कि अभी जो है मतलब कि जो नुशर फरोज़ और लाड़काना सखर इधर वाले इलाके हैं, इनमें जो है आज सुबह से जो है वो बादल बनना स्टार्ट हो चुके हैं। कराची में जो अभी से बादल बनना स्टार्ट हो चुके हैं। जन अभी थोड़ी देर मतलब कि ये जो कराची वाली साइड है, हैदराबाद, कराची, बदीन वगैरह जो है वहाँ पे जो है ख़तरनाक बारिशें होने के इम्कानात हैं। और ये थी ताज़ा लेटेस्ट अपडेट मौसम के हवाले से। मज़ीद कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो मौसम के हवाले से हम आपको वीडियो बना के बताएंगे। और ये थी अभी की ताज़ा लेटेस्ट अपडेट मौसम के हवाले से। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहे आपको। शुक्रिया।